मुलहटी, काली मिर्च, सौंफ, लौंग, तुलसी की पत्तियां, मिल जाए तो पान का पत्ता, अजवाइन या अजवाइन का पत्ता, इन सारी चीज़ों को ले लें। पैन में पानी डालकर उबालें। सूखी चीज़ों को कूट कर पत्तों को धोकर डालते जाएं। अदरक को कूट कर डालें और नींबू को निचोड़ दें। चाहें तो गुड़ भी डाल सकते हैं। दिन में 2 बार सिप सिप करके पिएं, तुरंत आराम मिलेगा। आजमा कर देखिए। डॉक्टर की दवाई से ज़्यादा पावरफुल है ये काढ़ा। इसे जितना हो सके शेयर ज़रूर करें।